हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। आज के इस वीडियो में बात करते हैं ओल्ड एज डीफनेस की। कान में भिन्न प्रकार की आवाज़ आती है, सीटी बजता है और अलग तरीके से महसूस होता है, चक्कर आता है। तो उसका इलाज क्या है, पूरी बात आज हम लोग ठीक से समझते हैं। तो देखिए, कान में विभिन्न प्रकार की आवाज़ आना, बहरापन, सुन्नपन, सीटी की आवाज़ आना, इसके लिए कौन सी दवा लिया जाए ये भी इसी वीडियो में है ना। तो स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, जो कान का सबसे बाहर वाला पोर्शन है ना, इसको बोलते हैं पिन्ना ना। ये क्या है? पिन्ना है। इसका काम बस इतना सा है कि जो आवाज़ आ रही है उसको इकट्ठा करता है, फिर इस कैनाल के थ्रू अंदर की तरफ भेजता है ना। यानी ये जो पिन्ना है बाहर से आवाज़ को इकट्ठा करेगा, फिर ईयर कैनाल के थ्रू अंदर की तरफ भेजता है। ये जब ईयर कैनाल से जब अंदर आती है आवाज़, उसके बाद आने के बाद ईयर ड्रम से टकराती है ना। तो ये जो आवाज़ इधर से आ रही है, ये जो पोर्शन है ना, ये वाला, इसको बोलते हैं ईयर ड्रम। तो इसी से टकराती है ना। तो ईयर ड्रम से जब टकराती है तो टकराने के बाद वो कन्वर्ट हो जाती है साउंड में। साउंड वेव में कन्वर्ट होने के बाद कहाँ पहुँचती है? ईयर ऑस्किल में। ये है ईयर ऑस्किल। फिर इस ईयर ऑस्किल से जो सेंसेशन रिसीव होता है कौन? ऑडिटरी नर्व। और ऑडिटरी नर्व इस सेंसेशन को रिसीव करके कहाँ तक पहुँचा देती है? ब्रेन तक ना। तो ये सेंसेशन ब्रेन तक पहुंचा देगा। यानी इस तरह से प्रोसेस एक के बाद एक चलते रहते हैं। तो देखिए, एक बार फिर से समझ लीजिए। बाहर से साउंड आई, ईयर कैनाल से होते हुए किससे टकराई? ईयर ड्रम से। ईयर ड्रम ने रिसीव किया, फिर उस सिग्नल को भेजता है ईयर ऑस्किल को। ईयर ऑस्किल से वो सिग्नल पहुंचता है ऑडिटरी नर्व्स पे। ऑडिटरी नर्व से वो सिग्नल कहाँ पहुंच जाता है? ब्रेन में। और ब्रेन उस साउंड को पहचानता है और साउंड को पहचान करने के बाद एक्शन प्रोसीड करता है। तो इस तरह से नॉर्मल प्रोसेस चलता रहता है। कुछ लोगों को जो ओल्ड एज है, जिनकी एज 60+ हो चुकी है ना, उनमें दिक्कत आ जाती है। दिक्कत क्यों आ जाती है उसको समझते हैं। तो देखिए, जो ईयर ड्रम है ना, कान में कुछ दिन स्राव होने के बाद, जिसे बोलते हैं ना कान बह रहा है, कान बहता है, तो जो ईयर ड्रम है वो प्रभावित होता है। तो अगर ईयर ड्रम मोटा हो जाए, क्या हो जाए? मोटा हो जाए, तो साउंड की वेव तो इधर से आएगी और इस ईयर ड्रम से टकराएगी। और ईयर ड्रम से टकराएगी, चूँकि ईयर ड्रम मोटा हो चुका है ना, मोटा हो चुका है, तो जितनी तेज़ी से इसमें वाइब्रेशन होना चाहिए था उतनी तेज़ी से वाइब्रेशन नहीं होगा। जब उतनी तेज़ी से वाइब्रेशन नहीं होगा तो ईयर ऑस्किल के पास इंफॉर्मेशन उतनी अच्छी नहीं आएगी। और उसी तरीके से, तो अगर ईयर ऑस्किल के पास इंफॉर्मेशन अच्छी अगर नहीं आई तो साउंड की क्वालिटी चेंज हो जाएगी। तो देखिए, अगर ईयर ड्रम मोटा हो गया तो इधर से आवाज़ आएगी तो सुनाई नहीं पड़ेगा, क्योंकि इसमें वाइब्रेशन नहीं हो रहा है, तो बहरापन आ सकता है ना। और ऐसा भी हो सकता है कि ईयर ड्रम की मोटाई थोड़ी सी बड़ी हो। जब थोड़ी सी बड़ी हो तो इधर से जो साउंड आएगा उसकी क्वालिटी चेंज हो जाएगी कि नहीं? जब उसकी क्वालिटी चेंज हो जाएगी तब क्या होगा कि आवाज़ कुछ आ रही होगी, सुनाई कुछ पड़ेगा। भाई, जब इधर से आ रहा है, इसके ईयर ड्रम में, जिसको कान का पर्दा बोलते हैं, अगर उसमें कुछ चेंज आया है तो साउंड कुछ आएगा और उसकी क्वालिटी यहाँ पे कुछ होगी, ब्रेन तक कुछ पहुँचेगा। जब ब्रेन तक कुछ पहुँचेगा तो वो एक निश्चित आवाज़ नहीं होगी ना। तो इसीलिए सनसनाहट जैसी आवाज़ आती है, सीटी जैसी आवाज़ आती है, तो ये समस्याएं उत्पन्न हो जाती हैं। तो देखिए, कान में चाहे सुन्नपन हो, चाहे सीटी जैसी आवाज़ आती हो ना, सनसनाहट होती हो, इन सब के लिए होम्योपैथी की सुपर दवा है, जो कि आसानी से हर एक होम्योपैथिक मेडिकल स्टोर पर मिल जाएगा। आप उसको लेके ज़रूर सेवन करें। तो पहली दवा है मर्क डलसिस, 30 पावर की आप ले लीजिए, 30 पावर की।
2 बूंद सुबह और शाम जीभ पर डालिए। 30 पावर की 2 बूंद सुबह शाम जीभ पर। और दूसरी दवा है थायोसिनामिनम। थायोसिनामिनम 6 पावर की ले लें। 6 CH मतलब 6 पावर की ले लें। इसको 2 बूंद दोपहर और रात को जीभ पर डालें। तो इन दोनों दवाओं से आपकी जो पूरी समस्या है, सनसनाहट की, साउंड आना, इन सब समस्याओं से निश्चित निजात मिलेगा। तो इसी तरीके के छोटे छोटे और वीडियो ढेर सारे अपलोड हैं इसी चैनल पर, आप देखें उसको और जानकारी का लाभ उठाएं। तो आपने पूरा वीडियो देखा, जानकारी अच्छी लगी तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।